हेलो दोस्त, मैं ओम प्रकाश सिंह। आज मैं आपको एक आईबीएल कंपनी के बाइलर, इंडस्ट्रियल बाइलर लिमिटेड, इस एवोपरेशन 6 टन पर आवर्स के बाइलर पर आज हम आपको घुमा रहे हैं। सबसे बड़ी खासियत की बात यह है कि यह एफबीसी फर्नेस है। एफबीसी फर्नेस में भी दो तरह का होता है, एक अपर बेड फर्नेस और एक अंडर बेड फायरिंग। तो आज हम आपको एक बहुत यूनिक बाइलर के ऊपर ले चल रहे हैं। इसको अंडर बेड फायरिंग फोल्डाइज बेड बाइलर कहते हैं। 6 टन का बाइलर है। हम अभी इसके फाइनल रूम में हैं। हम इसको इसमें क्या क्या लगे हुए हैं बताते हैं। तो जैसे कि आप जानते हैं कि हर जगह आईडी फैन तो होता ही है, इसमें भी आईडी फैन लगे हैं, एफडी फैन यहाँ भी लगे हुए हैं, और सबसे बड़ी इसकी विशेषता है कि पीए फैन इसमें लगा होता है। अब पीए फैन क्यों लगा होता है? क्योंकि बेड के अंदर से जो हम ईंधन को धकेलते हैं वो पीए फैन के द्वारा ही धकेलते हैं। क्योंकि एफडी फैन जो होता है, एफडी फैन, इसका जो प्रेशर होता है 550 मिलीमीटर वाटर का, लेकिन पीए फैन का 1000 mmWc यानी कि 1000 mmWc मिलीमीटर वाटर कॉलम एयर का, यह जो फैन एयर देगा उसका प्रेशर होगा। यह अपने साथ ईंधन को भी ले जाएगा नीचे से। इसको भी आगे दिखाएंगे, जो बेड के अंदर नीचे से ले जाकर देगा। ओवर बेड या अपर बेड जो कहते हैं, अपर बेड फायरिंग, उसमें तो हम छिलका एक स्क्रू फीडर के द्वारा ऊपर से देते हैं, किंतु अंडर बेड फायरिंग में हम जो बेड मटेरियल जो डालते हैं, रिफैक्ट्री सैंड कहिए, तो उसके अंदर से देते हैं। इसको भी हम आपको दिखाएंगे। तत्काल यही पैनल है, इसमें सब कुछ लगे हुए हैं, आईबीएल का है। आप देख लीजिए, हर इंडिकेटर इसमें लगे हुए हैं। यहाँ तक इसमें प्रेशर इंडिकेटर भी लगा हुआ है, बाइलर में कितना प्रेशर है आपको दिखाएगा। बाकी तमाम जो होता है वो तो है ही है। एक विशेषता है कि ये फैन है इसमें। तो दोस्तों, हमने पीए फैन का चर्चा किया, तो ये इस बाइलर का पीए फैन है। यह कैपेसिटी 800 CPM, WG प्रेशर हमने 1000 बताया, इसका 1100 है। मोटर RPM 2800 और ये मॉडल नंबर है। तो ये इसका पीए फैन हुआ। इसी के द्वारा हम ईंधन को बेड के अंदर धकेलते हैं। और इस पीए फैन का यह डैम्पर है, एडजस्टेबल है। इसके द्वारा हम एयर सेट करते हैं। हमें जितना एयर चाहिए उतना भी डैम्पर के द्वारा बढ़ा घटा कर उतना एयर हम लेते हैं। अब पीए फैन आपने देखा, पीए फैन के द्वारा एयर इस बॉक्स में आएगा। यहाँ से 2 पार्टों में बट जाएगा, 1 2, और एयर आगे बढ़ेगा। यहाँ एक क्लीन करने के लिए एक ढक्कन लगा हुआ है। बाई चांस यहाँ अगर किसी कारण ईंधन रुक जाता है तो इसको खोलकर क्लीन कर लेंगे। फिर यहाँ से यह इंजेक्टर यहाँ लगा हुआ है अंदर। एक तरफ से एयर आएगा और ऊपर से ईंधन आएगा। इंजेक्शन के द्वारा आगे बढ़ेगा, ये दोनों लाइन से। अब आप आगे आइए, यहाँ क्लीनिंग के लिए बता ही दिया गया। अब देखिए, 1-2 लाइन है पीए फैन जो ईंधन को लेके जाएगा, और ईंधन के साथ कोई मोटा टुकड़ा, ईंट का भी टुकड़ा आ जाएगा, पत्थर का भी टुकड़ा आ जाएगा। जो भारी टुकड़ा होगा वो तो जा नहीं पाएगा, इसलिए इस जगह पर रुक जाएगा। तो इसको बीच बीच में खोल के ड्रेन करेंगे। डैम्पर लगा हुआ है, फिर बीच बीच में ही, और फिर छिलका या कोई ईंधन जो भी है, कोयला, पेट्रोल, राइसस जो भी है, अंदर से होकर बेड के अंदर चला जाएगा। तो यही है अंडर बेड फायरिंग सिस्टम, जो आईबीएल कंपनी के बाइलर में सेट किया गया है। अब हम आगे की तरफ चलते हैं। फोल्डाइज बेड इसका कैसा है हम दिखाएंगे। दोस्तों, आपने देखा 1 2 3 4
ये बेड ड्रेन करने के लिए, बेड के अंदर कोई कचरा वगैरह हो जाता है तो हम बेड को ड्रेन करते हैं, फिर पुनः थोड़ा सा बेड मटेरियल डाल देते हैं। और वो दो जो फ्लैंज टाइप का देख रहे हैं जिसके अंदर वो होल है, वही है अंडर बेड फायरिंग। उसी फ्लैंज के अंदर से पाइप के द्वारा ईंधन इस बेड के अंदर आता है। IBL का नंबर है, बेड में वो कूलिंग कॉइल दिया हुआ है और ये सब नोजल दिया हुआ है। यही नोजल है, देखिए होल देख रहे हैं। ये FD के द्वारा इसमें एयर आता है फोल्डाइजेशन के लिए। तो यही इसका बेड हुआ। अब हम आगे चलते हैं। रेडी, अब हम बेड आपको दिखा दिए। आप दरवाज़ा बंद करते हैं। ये थर्मोकोपल लगा हुआ है, इसके द्वारा हम बेड के टेम्परेचर को देखते हैं और ईंधन एयर के द्वारा मेंटेन भी करते हैं। दोस्तों आपने देखा ये फ्यूल स्टोकर है, बंकर है, इसके द्वारा छिलका आता है। यह रोटरी फीडर है, ये रोटरी के द्वारा नीचे जाता है, जो PFN लाइन में दो पार्टों में बंट के चला जाता है। यही हम ईंधन को स्टोर करके रखते हैं और अपने ज़रूरत के अनुसार इस मोटर को चलाते हैं। गियर बॉक्स के द्वारा जुड़ा हुआ है, चैन के द्वारा रोटरी फीडर को जुड़ा हुआ है। RPM भी सेट है, या फुल ड्राइव मोटर है। हम अपने इच्छा के अनुसार इसके चक्कर को घटाते बढ़ाते हैं और ईंधन अपने अनुरूप सेट करके चलाते हैं। हेलो, तो हम बाइलर की माउंटिंग की तरफ चलेंगे। पहले आप नेम प्लेट देखिए, इंडस्ट्रियल बॉयलर लिमिटेड, इसे मॉडल नंबर वगैरह सब कुछ है। प्रेशर गेज, मोहरी, ग्लास, सेफ्टी वाल, मेन स्टॉपर, जो आपको हर बाइलर में मिलेगा वो चीज़ इसमें लगा हुआ है। अब हम आपको आगे की तरफ लेकर चलेंगे। दोस्तों यह ID फैन है, इसका आपने देखा ID फैन है, इंड्यूस्ड ड्राफ्ट फैन, खींचने वाला फैन। इसका खिंचाव प्रेशर 350 mmWC वैक्यूम होता है। उसी प्रेशर पर यह काम करता है। कितना? 350 mmWC। यही ID फैन है। इसके द्वारा हम बाइलर के अंदर के जो गैस है उसको खींचते हैं। यह साइक्लोन है, यानी डस्ट को कलेक्ट करता है। यह 85% डस्ट को कलेक्ट कर लेता है, 10-15% इससे छूट जाता है। उतना छूटना ही छूटना है। उसके लिए भी आगे यहाँ बैग फिल्टर रखेगा। और अब आप आइए FD फैन। FD फैन जो डैम्पर है, देख रहे हैं, फर्नेस के अंदर ईंधन को जलाने के लिए अनिवार्य है हवा देता है, यानी बेड के अंदर एक फोर्स के साथ धकेलता है। इससे बेड में फ्लूइडाइजेशन भी होता है और ईंधन को जलने के लिए पूर्ण रूप से हवा भी मिल जाता है। जो भी ऑक्सीजन वगैरह चाहिए इससे मिलता है, तब जाके ईंधन भली भांति जाता है। चारों तरफ